दोस्तों, यूपी के इटावा जिले में शनिवार को ग्रामीण उस समय हैरान रह गए जब उन्होंने सड़क पर 10, 50 और 100 के नोटों की कतरन बिछी देखी। नोटों की कतरन बटोरने के लिए भीड़ इकट्ठा हो गई। ये मामला इटावा बरेली हाईवे पर बसरेहर से निकले लिंक रोड का है। जानकारी के अनुसार सुबह करीब 4 बजे नोटों की कतरन से भरा ट्रक जा रहा था। इसी दौरान पेड़ में उलझकर ट्रक पर लगी तिरपाल फट गई। इससे जगह जगह नोटों की कतरन फैल गई, जिससे करीब 2 किलोमीटर के दायरे में नोटों की कतरन की चादर बिछ गई। सुबह ग्रामीण ये नज़ारा देख हैरान रह गए। इस मामले में बसरेहर थाना अध्यक्ष मुकेश बाबू चौहान का कहना है कि कोई भी वाहन नहीं दिख पाया है। मौके से भारी मात्रा में कटे नोट मिले हैं। मामले की जांच की जा रही है। हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद, क्योंकि आप हैं तो हम हैं।